अस्सलामुअलैकुम जी फ्रेंड्स, हमारे पास मोबाइल है ओप्पो A3s और ये मोबाइल जो है बिल्कुल नींद में है। इसके कोई चांस नहीं है जागने के। तो हमने जो है इस मोबाइल को जगाना है दोस्तों। तो कैसे इसको चालू करेंगे इसी वीडियो में इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। तो जुड़े रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप भी देख सकें कि हमने इस मोबाइल को कैसे क्लियर किया है। ठीक है दोस्तों, तो इसको मैंने सबसे पहले दोस्तों चार्जिंग पे लगा दिया। और जैसा कि कस्टमर का कहना है कि नाइट पे इसको चार्जिंग पे लगा दिया और ख़ुद सो गया है। तो जब वो जागा है तो मोबाइल सो गया दोस्तों। तो अब जो है ना मोबाइल ऑन नहीं हो रहा, ना तो चार्जिंग ले रहा है और ना ही डिस्प्ले कुछ भी नहीं कर रहा, ना ही ऑन हो रहा है दोस्तों। ठीक है, तो ये सिचुएशन है और ये मामला था दोस्तों। मोबाइल पे जो मसला आ रहा है तो इसको जो है ना हमने ऑन करना है। तो जल्दी से जो है इसकी बैक डिब्बी निकाल लेते हैं। सिम ट्रे भी निकाल ली हमने। तो ये देखें, सिर्फ़ और सिर्फ हमने 1 मिनट इसको जो है चार्जिंग पे लगाया और ये गर्म हो गया है। तो मुझे लगता है कि इसके जो है ना बोर्ड में मसला आ गया है ना। तो जो है ना इसे जल्दी से खोल लेते हैं। इसके जो है ना स्क्रू वगैरह वो भी निकालते हैं। ये फ़िलहाल जो है ना इसको सिर्फ देख रहा हूँ कि ये किस साइड से गर्म हो रहा है। इसकी जो ऊपर प्लेट लगी हुई है ना, ये छोटी सी, ये वाली दोस्तों, हाँ ये गर्म हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्म है ये। तो मैं बस यही चेक कर रहा हूँ कि किस साइड से जो है ना ज़्यादा गर्म है, कहाँ से जो है ना इशू आ रहा है। तो अभी जो है ना इसका, हाँ एक चीज़ और है दोस्तों, ये जो चार्जिंग नहीं कर रहा था इसके जो है ना नीचे वाले स्क्रू निकाल के डब्बी उतारते हैं इसकी और चेक करते हैं यहाँ से तो नहीं इसके कोई जो है ना मसला बना और कोई फॉल्ट यहाँ से तो नहीं आ रहा। ठीक है, तो ये चिप लगी हुई है चार्जिंग वाली, ये जो है ना स्ट्रिप के ऊपर लगा हुआ होता है चार्जिंग जैक दोस्तों। ठीक है, तो इसको जो है ना बड़े ध्यान से उतारना पड़ता है क्योंकि इसके पीछे वो लगे हुए हैं, छोटे छोटे रेजिस्टेंस वगैरह भी लगे हुए हैं, ये पीछे आपको दिखाई दे रहे हैं ना। और इसके जो चार्जिंग फ्लैक्स है वो भी निकालते हैं, वो भी चेक करते हैं और फिर ऊपर की तरफ चलते हैं इंशाल्लाह। इसका जो ऊपर वाला बोर्ड है उसका जो है नज़ारा करते हैं, उसमें क्या मसला आ रहा है। ओप्पो A3s है दोस्तों। तो इस तरह से आप किसी भी मोबाइल को चेक कर सकते हैं और बआसानी, और इंशाल्लाह आपका जो मोबाइल है वो क्लियर होगा इंशाल्लाह, 100% कन्फर्म है। तो आप देखें, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से बहुत कुछ मिलेगा सीखने के लिए, मैं उम्मीद करता हूँ। तो इसकी जो है हमने फ्लैक्स जो है वो बाहर निकाल ली है और इसके ग्रिप वगैरह चेक करते हैं, फ्लैक्स भी चेक करते हैं इसकी, और फिर ऊपर वाला बोर्ड खोलते हैं, उसके भी देखते हैं क्या मसला आ रहा है। इसका जो नीचे वाला हिस्सा है वो तो चेक हो गया दोस्तों। तो अब जो है ना इसके जो ऊपर वाले स्क्रू हैं वो सारे निकालते हैं। अब इसका जो है ना ये ऊपर वाला हिस्सा चेक करते हैं। ठीक है, स्क्रू वगैरह निकाल लें और इसकी जो प्लेट लगी हुई थी स्टील वाली वो भी हमने ऊपर से उतार दिया। ठीक है, तो अब इसका जो बैटरी का ग्रिप सबसे पहले हमने निकाला है और ये साथ दूसरा ग्रिप लगा हुआ पैनल वाला, और ये तीसरा ग्रिप जो है ये है दोस्तों चार्जिंग स्ट्रिप वाला, नीचे जो चार्जिंग स्ट्रिप इसकी जा रही है। ठीक है, इसमें भी नमी वगैरह है, हल्की फुल्की वॉश करेंगे। तो बहरहाल ये मज़ीद इंशाल्लाह तसल्ली से चेक करेंगे। ये सिग्नल वाली वायर जो है इसका ग्रिप आपने उतार लेना है दोस्तों, बिल्कुल एहतियात से और आराम सुकून से काम करना है, कि बिला किसी टेंशन के, बिला झिझक काम करना है। ठीक है, कैमरे वगैरह आपने उतार देने हैं ताकि जो है ना इसको आप वॉश करते समय या हीट देते समय जो है ना कैमरे वगैरह को हीट ना आ जाए। ठीक है, तो ये देखिए कार्बन लगा हुआ है इसके अंदर। ठीक है, ये इसका चार्जिंग वाला हिस्सा जहाँ पे चार्जिंग वाला वो स्ट्रिप लगती है चार्जिंग वाली। ठीक है, तो इस साइड से ये गर्म हो रहा था तो इसका ये जो स्टिकर लगा हुआ है पेपर, ये उतारना है हमें। ये देखें, मैंने भी कैमरे, तो आपने भी ऐसे ही करना है, कैमरे उतार लेने हैं। ठीक है, तो अब जो है ना इसकी अच्छी तरह तसल्ली से चेकिंग करनी है आपने भी। ये बिल्कुल मैं भी ऐसे इसको देखूंगा और चेक करूंगा और इसमें देखूंगा क्या मसला आ रहा है और क्यों ये गर्म हो रहा है और किस चीज़ में मसला है। तो वो मसला इंशाल्लाह इसका क्लियर करेंगे दोस्तों, और मोबाइल जो है इंशाल्लाह आपके सामने ऑन करेंगे, ऑन करके दिखाएंगे। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, और हाँ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और प्यारा सा कमेंट भी कीजिएगा। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।
ताकि हमारी आने वाली जो वीडियोज़ वो आप तक बआसानी पहुँच सके। ठीक है, तो ये देखें दोस्तों, ये जो इसके आईसी लगे हुए हैं, आपने बोर्ड को बिल्कुल अच्छी तरह से वॉश कर लेना है एक बार। ठीक है, ज़्यादा छेड़छाड़ी नहीं करनी, बिल्कुल मैं भी वैसे ही करूँगा इंशाल्लाह आपके सामने, आप देखिएगा। और मोबाइल भी इंशाल्लाह ऑन करेंगे, पूरी कोशिश है कि ऑन करें मोबाइल को। तो इसको जो है ना सबसे पहले मैं वॉश करूँगा। तो मेरे पास MBCF मदरबोर्ड क्लीनर जो है वो, तो ये देखें मैंने उससे जो है ना इस बोर्ड को वॉश करने में जो है ना उस मदरबोर्ड क्लीनर की जो है MBC जो है उसकी मदद ली है। तो इसको बिल्कुल ऐसे वॉश करेंगे जैसे हम अपने हैंड वॉश करते हैं, जैसे समझ लें कि बर्तन वॉश करते हैं घर में, वो चीज़ है। तो इसको अच्छी तरह से वॉश करना, बिल्कुल एंड क्लीन कर लेना। इसको सारे को ही धो देना आपने एक मरतबा। तो धोने के बाद जो है ना इसे फिर हल्की हल्की आपने हीट देनी है, बिल्कुल प्यार से इसको जो है ना हीट देनी है आपने। ठीक है, फ़िलहाल तो मैं इसको बस फ्रेश कर रहा हूँ, वॉश कर रहा हूँ जितना जल्दी हो सके। तो वीडियो जो है कोशिश तो यही थी कि ज़्यादा लंबी ना हो, फिर भी जाते जाते जो है ना 13 मिनट की बन गई है। तो इंशाल्लाह इस 13 मिनट की वीडियो में आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा इंशाल्लाह। तो ये ना दोस्तों हीटअप होने की वजह से बोर्ड जो है हैंग हो चुका था, ना तो ऑन हो रहा था और ना ही चार्जिंग पकड़ रहा था। ठीक है, इसीलिए इसको जो है ना बिल्कुल अच्छी तरह से वॉश करके हीट देंगे। हीट देने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए रखेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए बोर्ड इसका। तो जैसे इसका बोर्ड ठंडा हो जाएगा ना, फिर इसकी मज़ीद चेकिंग करेंगे और एक मरतबा इसको फ़िट करके भी चेक करेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि इसको जो है ना बिल्कुल अच्छी तरह से वॉश करके फिर हीट देंगे, तो बिल्कुल वैसा ही किया दोस्तों हमने। तो ये देखें बोर्ड को कुछ देर के लिए हमने रख दिया। ठीक है, तो अब जो है ना इसके ग्रिप वगैरह वॉश करते हैं, चेक करते हैं सारे। तो साथ ही जितनी ये देखें बैटरी में कितना करंट है दोस्तों, बिल्कुल परफेक्ट पड़ी है बैटरी। देखा मैंने ट्यूज़र लगाई और इसमें से वो चिंगारियाँ निकली हैं हल्की हल्की, आपने देखी हैं। तो अब जो है इसका ये जैक भी चेक कर लेते हैं, यहाँ पे वो टर्न लगा के चेक करता हूँ मैं। तो ज़बरदस्त दोस्तों, इसकी जो चार्जिंग वाली फ्लैक्स है वो भी बिल्कुल ओके है, लेकिन कार्बन आया हुआ है, इसको भी वॉश करूँगा। तो इतनी देर में बोर्ड भी इसका जो है ना ठंडा हो जाएगा। ठीक है, और फिर इसको चेक करेंगे। तो इसकी चार्जिंग फ्लैक्स में भी करंट आ रहा है, ये भी ओके है, चार्जिंग जैक भी ओके है। ऊपर जो स्ट्रिप है जो बोर्ड पे लगती है उसमें भी करंट आ रहा है, लेकिन इसको मैं एक बार अच्छी तरह से वॉश कर लेता हूँ। मैंने आपको दिखाया था कि उसमें कार्बन लगा हुआ था। ठीक है, तो आपने दोस्तों जो भी मोबाइल चेक करना है ना, उसको तसल्ली से बेधड़क होकर चेक करना है। कस्टमर से टाइम मांगना है, टाइम मांगने के बाद आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के अल्लाह का नाम लेके शुरू कर देना है। और 100% कन्फर्म है कि इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी, 100% अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये यकीन से कहता हूँ। ठीक है, तो ये देखिए अब जो है इसकी फ़िटिंग जारी है। इसमें जो है ना फ्लैक्स रखते हैं चार्जिंग वाली जो है इसकी, और फिर ऊपर वाला बोर्ड लगा के वो भी चेक करेंगे। ठीक है, तो मैं जल्दी से जो है ना इसकी ये नीचे वाली फ्लैक्स इसमें फ़िट कर लेता हूँ। फ्लैक्स रखने के बाद जो इसकी डब्बी है स्पीकर वाली वो भी लगानी है, और साथ जो है उसके स्क्रू वगैरह वो भी लगा लेने हैं आपने। ठीक है, तो मैं जस्ट इसका जो है ना ये एक पेच लगा के यहाँ पे इसको चेक करूँगा, उसके बाद इसकी सारी फिटिंग करूँगा। ठीक है, ये मैंने इसलिए लगाया ताकि मैं इसको चार्जर लगा के चेक करूँ तो ये जो है ना हिलती ना रहे। ठीक है, तो अब जो है ना इसका ये सिग्नल वाला जंपर है। ठीक है, ये जो ग्रिप बना हुआ है सिग्नल वाला पॉइंट है। तो अब जो है ना जल्दी से इसका बोर्ड इसमें लगा के इसको चेक कर लेते हैं, ताकि जो है ना जल्दी से हमारा मोबाइल क्लियर हो जाए। तो अब जो मैं इसके दोस्तों कैमरे फ़िट कर रहा हूँ इस पर। ये आपने बोलना नहीं है कि कैमरे ख़राब ना हो, कैमरे पहले से निकाल लेने हैं। ठीक है, ये बात ज़हन में रखना और महफूज जगह पे रखना। अब मैंने इसके कैमरे जो हैं वो लगा लिए हैं, और जल्दी से जो है बोर्ड को इसकी जो है इनर उसमें रख के चेक करते हैं कि हमारा जो मोबाइल है वो कंप्लीट हुआ है, क्लियर हुआ है या नहीं, जिससे हमें खुशी मिलेगी और मिलने वाली है अल्हम्दुलिल्लाह खुशी, यकीन से कहता हूँ मैं। अभी मैं ऑन करके इसको ज़रा चेक करता हूँ, इसके
ग्रिप वगैरह लगा लें। तो ये है चार्जिंग वाला पहला ग्रिप, ठीक है, ये पैनल वाला दूसरा, और जो तीसरा ग्रिप है ये दोस्तों बैटरी वाला है, ठीक है। तो हमने पहले बैटरी वाला ग्रिप नहीं लगाना दोस्तों, पहले हमने दूसरे ग्रिप लगाने, बैटरी वाला ग्रिप हमेशा एंड पे लगाते हैं, सही है, क्योंकि बैटरी वाला ग्रिप लगने से बोर्ड में करंट आ जाता है। तो फिर दूसरी ग्रिप जब लगते हैं ना तो उल्टा सीधा लगने से वो स्पार्किंग वाला सिस्टम होता है यार दोस्तों, आपको पता ही है, बार बार हर चीज़ जो दोहरानी वो ठीक नहीं होती, ठीक है। अब ये नीचे वाले ग्रिप भी इसके लगा के, ये सिग्नल वाली वायर है ये भी साइड से निकाल के फिट करता हूँ। तो इसको चेक करते हैं ऑन करके ज़रा। तो ये मैंने इसमें जो है नीचे हाथ रखा है ताकि इसके पॉइंट आपस में टच हो जाएं, और मोबाइल को जो है ना ऑन करके चेक करते हैं दोस्तों। मोबाइल ऑन हो जाएगा, हमारी टेंशन क्लियर हो जाएगी। माशाल्लाह ज़बरदस्त, गुड दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप वीडियो को देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। वाओ जंबो सॉरी, तो थोड़ा फ़नी हो गया, कस्टमर का है, हमें कुछ नहीं लेना देना, नो टेंशन। तो ये मोबाइल जो है वो माशाल्लाह क्लियर हो चुका है। तो मिलेंगे एक नई और नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक पे। तो दुआ में याद रखिएगा, इजाज़त दें, अपना ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।